Hi everyone, welcome to our YouTube channel Grad School. This video is in continuation with our lecture series on fundamental unit of life, which is a cell, and it's the chapter number 5 of class 9th. So in our last video we have discussed that what is the function of plasma membrane and how it helps in the transport of gases as well as water. We learned the concept of osmosis as well as diffusion. So right now in this video we are going to study about the next part of the cell, that is cell wall. I already told you that cell wall is not present in animal cell. In animal cell we do not have any cell wall, but yes, cell wall is present in case of plant cell. As we know that the cell wall is the outer covering of the cell. It is present not only in case of plants, but it is present in case of bacteria and fungi also. So in case of plants, bacteria and fungi, cell wall is present, but in case of animal cell it is not present. Now we will be studying that what are the functions of a cell wall. Cell wall basically is, it is made up of cellulose. Cellulose is a biomolecule which is generally like a polymer of glucose residues. Many glucose residues, they form a polymer, they just join in a chain like manner to form the structure of cellulose, and this cellulose makes the cell wall. So this cellulose provides strength, it provides strength to the plant. Okay, so it provides the strength to the plant cells. The next point is that cell wall has some another functions also, like we also studied that plasma membrane helps in the transport of various gases as well as water, nutrients, proteins, carbohydrates. When the plasma membrane is functioning, suppose a cell is placed in a hypotonic solution, then what will happen in case of hypotonic solution? The water will move inside of cell. So have you ever thought that this is the cell and the water will start moving inside the cell? So if the water keeps on moving inside the cell can burst easily. It can burst. So to prevent that burst, due to the transport through plasma membrane, the cell wall functions. How does this happen? Suppose this is the cell and the water is getting into it due to the hypotonic solution, and outer to that is the cell wall. This is the cell wall. The internal one is the cell membrane or the plasma membrane. So when it is getting swollen up due to the addition of water inside, it will start getting swollen. Then the cell wall starts exerting another pressure on the plasma membrane. It will start the fall, when the cell has swollen, the water will start to come out, but the cell wall will start forming a turgor pressure. So that the cell does not get swollen too much, or so that it, to prevent the bursting of the cell. ताकि ये burst ना हो पाए ज़्यादा पानी भरने से. आप एक imagine करो, एक गुब्बारा है, एक बैलून है आपके पास, आप उसको भरते जाओगे तो अल्टीमेटली वो फटेगा ही ना.
तो अल्टीमेटली वो सारा पानी बाहर आएगा. आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग माई पॉइंट. तो उस चीज को बचाने के लिए, फेल को फटने से बचाने के लिए, टू प्रिवेंट द बर्स्ट फेल वॉल क्या करती है, इट एग्जर्ट्स द टर्गर प्रेशर. टर्गर प्रेशर क्या करता है, प्रिवेंट करता है सेल मेम्ब्रेन को, सेल मेम्ब्रेन के ट्रांसपोर्ट को रोक देता है, वाटर कम अंदर आना स्टार्ट हो जाता है. सो दिस इज द केस ऑफ टर्गर प्रेशर. सो इस प्रोसेस से क्या होता है कि जो सेल है वो हाइपोटोनिक इन्वायरमेंट को टॉलरेट कर पाता है जस्ट बिकॉज ऑफ सेल वॉल. सो आई होप आपको सेल वॉल का कंसेप्ट क्लियर है. नाउ वी विल स्टार्ट विद द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द सेल, दैट इज न्यूक्लियस. न्यूक्लियस जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट है सेल का, बिकॉज हमें पता है कि ये क्या है, इट स्टोर्स जेनेटिक मटीरियल. लाइक डीएनए, आरएनए. नाउ हैव यू एवर थॉट कि जो ये डीएनए और आरएनए है वो किस फॉर्म में होता है न्यूक्लियस में. जो डीएनए है या आरएनए है वो क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा क्लोजली पैक्ड स्ट्रक्चर में होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन. इट इज़ प्लेस्ड इनसाइड द न्यूक्लियस. ये क्रोमेटिन न्यूक्लियस के अंदर पड़ा होता है. एंड व्हाट हैपन्स, जब सेल ने डिवाइड होना होता है, एक सेल डिवाइड होके दो सेल्स में कन्वर्ट होता है, तब क्या होता है, न्यूक्लियस भी डिवाइड होता है. क्रोमेटिन मटीरियल क्या होता है, रेप्लिकेट. मतलब जो डीएनए है वो रेप्लिकेट होगा, मतलब एक डीएनए स्ट्रैंड से दो डीएनए के स्ट्रैंड्स बन जाएंगे. अंडरस्टैंड, एक डीएनए का स्ट्रैंड एक सेल में चला जाएगा, दूसरे डीएनए का स्ट्रैंड में चला दूसरे सेल में चला जाएगा. सो हाउ डज दिस हैपन्स, दैट वी विल बी स्टडिंग इन आवर चैप्टर ऑफ सेल डिवीजन. बट यहाँ पे मैं अभी थोड़ा सा ये बता देती हूँ आपको कि जो क्रोमेटिन होता है वो बहुत ही ज़्यादा पैक्ड स्ट्रक्चर होती है, टाइटली पैक्ड स्ट्रक्चर होती है. बट जब सेल ने डिवाइड होता है तो क्रोमेटिन है जो वो क्रोमोसोम्स में चेंज हो जाते हैं. तो क्रोमोसोम्स बन जाते हैं, आपने सुना होगा फर्स्ट क्रोमोसोम, सेकंड क्रोमोसोम, थर्ड क्रोमोसोम. वी हैव 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स इन ह्यूमंस. ओके, सो बट पहले क्या होता है, क्रोमेटिन सारे के सारे क्रोमोसोम्स आपस में जैसे एक धागा उलझा हुआ होता है ना, बहुत ही ज़्यादा उलझा हुआ, टैंगल्ड, उस फॉर्म में होते हैं. बट जब सेल ने डिवाइड होना है देन दे गेट सेपरेटेड, वो सेपरेट हो जाते हैं, मतलब सुंदर से क्रोमोसोम्स बन जाते हैं लाइक दिस. ओके, अब जो ये क्रोमोसोम्स हैं वो कहाँ होते हैं, या क्रोमेटिन बोल लो, क्रोमेटिन और क्रोमोसोम्स, दे आर प्लेस्ड इन द सेंटर ऑफ द न्यूक्लियस. सेंटर ऑफ द न्यूक्लियस होता क्या है, एक जो इन यूकेरियोट्स, मतलब जो हायर ऑर्गेनिजम्स हैं, यूकेरियोट्स में क्या होता है, यहाँ पे हमारे पास एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है. ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है इसमें क्या होते हैं, पोर्स होते हैं. यहाँ पे यू आर एबल टू सी द पोर्स एंड दिस इज द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस होता है इन केस ऑफ यूकेरियोट्स, और अंदर क्या पड़ा होता है, क्रोमेटिन, मतलब उलझा हुआ सारा डीएनए पड़ा होता है, और बाहर क्या होते हैं, पोर्स और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है. बट इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स, जो कि प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स हैं लाइक बैक्टीरिया, उनमें क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज नॉट देयर. न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट. ओके, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होती है, एब्सेंट होती है.
तो उनका जो जेनेटिक मटेरियल है वो लूज पड़ा होता है. जैसे सपोज ये सेल है तो उनका जो जेनेटिक मटेरियल है ऐसे ही पड़ा होता है बाय अटैचिंग विद द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. या प्लाज्मा मेम्ब्रेन से वो अटैच्ड हुआ होता है और दिस इज द कंप्लीट जेनेटिक मटेरियल ऑफ अ बैक्टीरिया. ओके, सो इसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोइड. ये क्या होता है, प्रिमिटिव होता है, मतलब जैसे कह दें पुराने स्टाइल का, बिकॉज इट डज नॉट हैव अ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है इसमें. न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट ओनली इन केस ऑफ यूकेरियोट्स बट नॉट इन केस ऑफ प्रोकैरियोट्स. तो प्रोकैरियोट्स में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है तो जेनेटिक मटेरियल तो लूजली पैक्ड रहेगा ना, सेल के अंदर तो रखना ही, अब कैसे भी रखें वो. तो विदाउट एनी मेम्ब्रेन वो लूज पड़ा होता है सेल के अंदर, जिसको हम प्रिमिटिव न्यूक्लियस या न्यूक्लियोइड कहते हैं. अब देखिए नेक्स्ट है जो, व्हाट इज अ जीन. जीन क्या होती है, जीन इज बेसिकली, हमने देखा कि जो डीएनए है या आरएनए है वो किस फॉर्म में अरेंज्ड है, क्रोमोसोम्स के फॉर्म में अरेंज्ड है. तो क्रोमोसोम्स के एक पार्ट को हम जीन बोलते हैं. कौन सा पार्ट, सपोज ये क्रोमोसोम है तो उसका एक फंक्शनल पार्ट को हम जीन बोलेंगे. मतलब क्रोमोसोम का एक ऐसा रीजन या एक ऐसा पार्ट जो एक पर्टिकुलर प्रोटीन बना रहा है, प्रोटीन बना रहा है या पेप्टाइड बना रहा है. पेप्टाइड और प्रोटीन जिसका क्या है, कोई ना कोई फंक्शन है हमारी बॉडी में. तो अगर ये एक रीजन से कोई पेप्टाइड या प्रोटीन बन रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे, एक जीन बोलेंगे. ओके, सो ये जीन का कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर होना चाहिए. ये था फॉर स्टडिंग द न्यूक्लियस. तो हमारे न्यूक्लियस में क्या है, क्रोमेटिन है. क्रोमेटिन आगे क्रोमोसोम्स बना देते हैं जब सेल ने डिवाइड होना होता है. और क्रोमोसोम्स में क्या है, हमारे बहुत सारी जीन्स हैं हर एक क्रोमोसोम में. आई होप आपको सेल वॉल एज वेल एज न्यूक्लियस का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है. इफ़ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन पोस्ट इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो. और अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि जो बाकी ऑर्गेनल्स रह गए हैं लाइक माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गॉल्जी अपरेटस एट्सेट्रा, वो सारे ऑर्गेनल्स हम स्टडी करेंगे जो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होते हैं. Till then, stay tuned and stay safe. Thank you for watching this video.